चलो मैं अपनी एक्सरसाइज कर लेता हूँ। भैया मैं घर आ गया, चलो मैं ये पानी पी लेता हूँ। अरे यार आज तो मैं बहुत थक गया, चलो अपना मैं पसीना पोंछ लेता हूँ। अरे मुझे तो बहुत ज्यादा पसीना आता है यार, चलो इस पसीने को इस कप में डाल देता हूँ। अरे ये मैंने क्या पी लिया। चलो अब मैं अपने पैरों का भी पसीना पोंछ लेता हूँ। अरे मैंने तो गलती से भैया का पसीना पी लिया, अब मुझे चक्कर आ रहे हैं। अरे मेरे छोटे भाई चिंटू तुझे क्या हो गया। चिंटू मेरे भाई आंखें खोलो, उठो मेरे भाई, तुम्हें कुछ नहीं हो सकता मेरे भाई, उठ जाओ। अरे आखिर इसको हो क्या गया। अरे भैया चिंटू ने आपका गंदा पसीना पी लिया जो आपने कप में रखा था, इसलिए मर गया ये तो।